क्या होगा अगर चांद पर लोगों को ले जा रही रॉकेट पर बिजली गिर जाए? वो रॉकेट चांद पर जा पाएगी या बम की तरह फट जाएगी? सुनने में नामुमकिन सा लगता है, लेकिन असल में ऐसा हो चुका है। 14 नवंबर 1969 में चांद पर एस्ट्रोनॉट को भेजने के लिए अपोलो 12 को लॉन्च किया गया। तब लॉन्च होने के सिर्फ 36 सेकंड बाद रॉकेट पर जोरदार बिजली गिरी, जिससे सिस्टम और कुछ सेंसर्स काम करना बंद कर दिया। रॉकेट के अंदर बैठे एस्ट्रोनॉट में अफरा तफरी मच गई और इससे पहले सिस्टम को ठीक करने के लिए कुछ करते 15 सेकंड बाद रॉकेट पर दूसरी बार बिजली गिरी और इस बार अल्टीट्यूड इंडिकेटर भी उड़ गया। एस्ट्रोनॉट की दिल की धड़कनें बढ़ गए और इसके बावजूद मिशन को कैंसिल नहीं किया गया और एस्ट्रोनॉट चांद पर जाकर धरती पर वापस भी आ गए।